तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। और आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं vivo y20 मोबाइल का अनबॉक्सिंग। तो चलिए देखते हैं अनबॉक्सिंग। vivo smartphone. गाइस, इस vivo y20 मोबाइल में कौन कौन से फीचर है मैं आपको बताऊंगा। गाइस, इसमें कौन से फीचर है मैं आपको बता रहा हूँ। इसमें 3GB रैम है और 64GB रोम है। और ये मोबाइल 2021 में लॉन्च हुआ था। और इसमें 18 वाट का फास्ट चार्जिंग भी है और 5000 mAh की बैटरी भी है। और इसमें ऑल ट्रिपल माइक्रो कैमरा भी है और एक साइड माउंटेड। गाइस, अब हम vivo y20 मोबाइल को अनबॉक्सिंग करेंगे। इसमें हमको vivo लिखा हुआ मिलता है। इसमें हमको एक ग्लास प्रोटेक्शन मिलता है, मोबाइल प्रोटेक्शन। और उसके बाद हमको एक सिम कार्ड स्लॉट में जो पिन मिलता है वो भी मिलता है। और एक इंस्ट्रक्शन मैनुअल कार्ड मिलता है। और एक इम्पोर्टेंट एक्सप्रेशन वारंटी कार्ड भी मिलता है। देखिए, आप इसे पढ़ सकते हैं। ये रहा हमारा vivo मोबाइल। गाइस, ये जो vivo मोबाइल का कैमरा है उसमें मैंने कुछ पिक्चर ऐड किया है, देख सकते हैं आप। तो गाइस, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और पास में एक बेल आइकन है उसको प्रेस कर दीजिए। और इस वीडियो का लाइक हम रखते हैं 500 लाइक।